शरीर का दर्द गायब हो जाएगा, वो भी बस 1 मिनट में। मैं बात कर रही हूँ मनीष सर की, जो एक बेस्ट फिजियोथेरेपिस्ट है। इसीलिए आज मैं आई थी मिडास फिजियो के, जो कि जॉइंट, स्पाइन एंड कायरोप्रैक्टिस के एक्सपर्ट है। यहाँ आपको स्पाइन डिकम्प्रेशन एंड नी डिकम्प्रेशन के लिए स्पेशल मशीन मिल जाएगी, लाइक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड रोबोटिक मशीन। यहाँ पर आपको सेकंड फ्लोर पर मिल जाएगा एडवांस क्लास लेजर थेरेपी, जो पूरे इंदौर में आपको कहीं नहीं मिलेगी इतने अफोर्डेबल प्राइस में। साथ ही एक्यूपेंचर, ड्राई नीडल एंड कपिंग थेरेपी मिल जाएगी। एंड ये थर्ड फ्लोर पर आपको मिल जाएगी स्पेशल एक्टिविटी, जो स्पोर्ट्स इंजरी के पेन को कम करती है। सो अगर आपको भी बैक पेन, नेक पेन, शोल्डर पेन, थाई पेन कुछ भी हो रहा है तो जल्दी से आ जाइए मिडास फिजियो केयर।